गुड मॉर्निंग। मेरे मन का जोहार। तो मेरा नाम है सुशील लखना। तो मिलू मिलू ऑफिशियल में सबके स्वागत करेगा। तो आज मेन टॉपिक है कि अगर देखा जाए तो ये महीना में, जो जनवरी महीना में बहुत ज़्यादा ठंडा गिर जाता है, तो इस टाइम में क्या हुआ थे कि बहुत बच्चा बच्ची मन के, बड़का मन के सबसे सर्दी जुकाम खांसी धरा थे। तो इस जगह से हम लोग को छुटकारा पाने के लिए आज हम लोग एक स्पेशल चीज बनाने वाले हैं, ठीक है। जहाँ पे हम लोग नेचुरली तरीके से, आप मेडिसिन के ऊपर डिपेंडेबल ना रह के, हम लोग एक अच्छे तरीके से हम लोग उसका बेटर सोल्यूशन खोज निकाले हैं, जिसका नाम है, देख सकते हैं हम लोग यहाँ पे हम लोग कुछ तुलसी का पत्ता लिए हैं, ठीक है। तुलसी का पत्ता देख सकते हैं आप लोग। और यहाँ पे मैं लिया हूँ, देख सकते हैं, विनीगर, ठीक है, आदि। और फिर हम लोग और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं नाचर का हम लोग के पास क्या है, फॉरेस्ट। ये तीन चीज़ों को मिला के हम लोग एक बेहतरीन मिक्सअप बनाने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं इसको रेडी कर लेता हूँ, ठीक है। अभी को हम लोग थोड़ा सा ये कस लेते हैं, ठीक है। तो आप लोग भी अपने घरों में शानदार तरीके से रेडी कर सकते हैं। कोई भी 1 ईयर के बच्चे लोग, बड़े बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को ये दिया जा सकता है। कोई साइड इफेक्ट नहीं है कि नहीं, क्योंकि ये नेचुरल तरीके से बनाया जाता है। आशा करीला तोहरे मन के हमार जे वीडियो रहेला तोहरे मन के बढ़िया लगेला, है कि नहीं। आप जे मन इस चैनल के देखा था, लाइक करूँ, सब्सक्राइब कीजिएगा और फॉलो कीजिएगा, ताकि मैं आप लोग को नया वीडियो का इंफॉर्मेशन देता रहूँ, नया चीज़ आप लोगों के सामने प्रेजेंट करता हूँ, ठीक है। आदि का जो पेस्ट रेडी होने वाला है, तो लगभग ये कंप्लीट हो चुका है। तो इस तरह से देख सकते हैं हम लोग, आदि का जो ये है वो पेस्ट रेडी हो चुका है। ओके, तो हम लोग देख सकते हैं तुलसी का पत्ता तो मैं क्या डालना है। तो ये देख सकते हैं हम लोग तुलसी का पेस्ट तो तैयार हो चुका है। इससे हम लोग रस निकालने वाले हैं। तो क्या समझे, ये जो हम लोग नदी का जो पेस्ट तैयार है, पेस्ट है हम लोग अब निकालने वाले हैं। सुख दुख हर हाल में मेरे था तो प्यार पास था। हम लोग लेंगे तुलसी का पत्ता, सब जो पहले ना हुआ, तैयार तो हम लोग यहाँ पे फेंकने वाले हैं 1 से 2 चम्मच पानी डालना है। देखिए पारती कैसा है।
कहाँ घुस रहा है? मेरे चम्मच से कटेले तो लेस रहा है, जैसे मैं काम करेगा। रहा काम देखे लोग मन के झूठ लगी हाथ से ही नहीं करते। तो टॉस नहीं कर दिए थे, वो हम ठीक कर लेंगे। तो देख सकते हैं हम लोग ठीक बाटीटा को तो नंगा काढ़ा इस रेडी। इसमें डाला गया है तुलसी का रस और आदि का रस, और थर्ड होगी आपका हनी, मधु। तो हम लोगों का नेचुरल तरीके से हम लोगों का औषधि तैयार है, ठीक है। आप लोग भी बनाइए और अपने बेटा बेटी को खिलाइए और अपने पूरा फैमिली को, ताकि आप लोग भी सेफ्टी रह सकें। नेचुरल तरीके से तुलसी का रस और हनी और आदि का रस से हम लोग एक पेस्ट तैयार किए, ताकि हम लोग भी, मेरा खुद बेटी ने यूज़ किया तो आज वो बहुत अच्छे तरीके से रिलीफ है, सर्दी खांसी जुकाम से बहुत राहत है। तो आप लोग भी अपने घरों में बनाइए और अपने फैमिली को सेफ्टी रखिए और ठंडा से बच के रहिए, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही ठंडा है। तब तक के लिए टाटा, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।